अल्लाह के नबी से पूछा गया कि अल्लाह के नबी, जन्नत में कौन सी चीज सबसे ज्यादा लेके जाएगी? अल्लाह के नबी ने फरमाया, दो चीजें ऐसी हैं जो जन्नत में सबसे ज्यादा लेके जाएंगी। दो चीजें। कौन सी दो चीजें? नबी ने दो चीजों में नमाज का नाम नहीं लिया, रोजे का नाम नहीं लिया, ज़कात का नाम नहीं लिया, हज का नाम नहीं लिया, सदका खैरात का नाम नहीं लिया। नबी ने दो चीजों का नाम लिया, तक़वल्लाहि व हुस्नुल खुल्क़। पहली चीज अल्लाह का तकवा पैदा हो जाए, अल्लाह का डर पैदा हो जाए इंसान के दिल में। इंसान कहीं पर भी रहे, उसके दिल में यह एहसास हो अल्लाह देख रहा है, उसका कैमरा ऑन है, उसकी रिकॉर्डिंग हो रही है, उसको हिसाब देना पड़ेगा। अल्लाह का ऐसा डर पैदा हो जाए। और दूसरी चीज क्या है? वो हुस्नुल खुल्क़, इंसान का अखलाक अच्छा हो जाए। मेरे भाई, अपने अखलाक को बेहतर बनाओ, अपने बच्चों के लिए अच्छे बाप बनो, अपनी बीवी के लिए अच्छे शौहर बनो, अपने पड़ोसी के लिए अच्छे पड़ोसी बनो, अपने रिश्तेदारों के लिए अच्छे रिश्तेदार बनो, अपने अखलाक को अच्छा बनाओ। अखलाक के बगैर आप जन्नत में नहीं जा सकते।